एक रेगिस्तान में एक तोता और गरीब किसान रहते थे। किसान रोज दूर दूर से लकड़ियां लाता और तोता आसमान से टहनियां तोड़कर गिरा देता। दोनों मिलकर एक झोपड़ी बनाते हैं और कुछ दिन बाद झोपड़ी तैयार हो जाती है। दोनों खुश होकर उसमें रहने लगते हैं, लेकिन अचानक एक रात तांदी तूफान आता है और पूरी झोपड़ी उड़ जाती है। किसान दुखी होकर बैठ जाता है तो तोता उसकी आंखों से आंसू पोंछने लगता है। किसान रोने लगा क्योंकि किसी ने इसके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।